सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज़ अनदर गुड डे। तो अभी तुम देख सकते हो सिनेमैटिक शॉट्स हमने ले लिए हैं और मैं बता देता हूँ, थोड़ा साइड रखता हूँ बाइक को। तो मेरे पास है CBR 250 एज यूजुअल। आपने पहले भी देखी होगी मेरी सारी वीडियोज़ में। तो बहुत टाइम बाद ये बाइक चलाई है मैंने अपनी, और हाँ काफ़ी अच्छा लग रहा है इसको चलाते हुए। और इसमें बहुत ही थोड़ी एक्सपेंसिव और थोड़ी सस्पेंसिव चीज़ लगी हुई है जो कि इसको और ज़्यादा इम्प्रूव कर देगी। शायद आपने इंट्रो में सुन लिया होगा, तो इसमें लगा है एकरा पाविक एग्जॉस्ट जो कि स्लिप बॉन है। और स्लिप बॉन और फुल सिस्टम मैं समझा देता हूँ क्या होते हैं। तो फुल सिस्टम होता है जो हेडर पाइप से निकलता है, स्लिप बॉन होता है जो हेडर पाइप से जो पाइप निकला है उसको कंटिन्यू करके पीछे निकालता है। तो इसलिए एकरा पाविक अभी DB कलर के साथ है, फिर भी बहुत ज़्यादा लाउड है। तो एक बार मैं यहाँ से वहाँ तक पुश करूँगा आगे तक और वापस से लेके आऊँगा। उसके बाद आवाज़ सुनना बस आप इसकी। और मैं थोड़ा स्लो करूँगा बिकॉज आप देख सकते हो बंदर यहाँ पे बहुत सारे हैं। ये देखो बहुत सारे बंदर हैं। तो अभी चलते हैं इसको लेके। और ग्लव्स अभी मैंने थोड़ी देर पहले पहने हुए थे और बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो इसलिए ग्लव्स अभी निकाल दिए हमने। तो अभी यहाँ से मुड़ता हूँ एंड नीचे की साइड चलते हैं। आवाज़ आई होप अच्छी आ रही होगी, वरना तो एक एक्सटर्नल ऑडियो भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं। वो अभी अगर इसकी आवाज़ अच्छी नहीं आई तो आगे आप उसी की आवाज़ सुनना। आई होप अच्छी आ रही होगी आवाज़ आप लोगों को। और अभी मैं जाने वाला हूँ फ्लाईओवर के ऊपर। तो फ्लाईओवर के ऊपर एक बार इसका टेस्ट करेंगे क्योंकि वहाँ पे हम अच्छी तरह खींच सकते हैं बाइक को। तो भी फटाफट से फ्लाईओवर पे चलते हैं। सो गाइस, अभी एक बार फ्लाई बाय सुन लो, ठीक है। मैं इस टाइम पे फ्लाईओवर पे हूँ एंड तो अभी मैं फ्लाईओवर पे हूँ एंड अभी आपको एकरा की प्योर साउंड फील होगी। मतलब जहाँ तक मुझसे हो सकेगा मैं रिकॉर्ड करूँगा बिकॉज विंड नॉइज़ भी बहुत ज़्यादा आता है। तो इसमें एकरा ये देखो। और अभी स्टार्ट करते हैं। और हमेशा कभी भी गाड़ी स्टार्ट हो तो पहले फ्यूल इंजेक्शन को एक राउंड लेने दो, उसके बाद स्टार्ट करो।
आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और हाँ, तो अभी क्या बोलते हैं, इसका डीबी क्लियर हमने निकाल दिया है एंड डीबी क्लियर निकालने के बाद आवाज़ सुनना पसंद करोगे। आई होप नहीं, मतलब पटाखे तुम्हें सुनाई दे रहे होंगे। तो एक बार फ्लाई बाय लेके देखते हैं। वैसे रोड गीली है बट कोई नहीं, एक बार ही ट्राई करते हैं। तो वो थोड़े थोड़े पटाखे सुनाते हैं स्मॉल स्मॉल अमाउंट में। तो मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जब भी आप लाउड एग्जॉस्ट यूज़ करो तो हमेशा ध्यान रखो कि गर्म एग्जॉस्ट कभी मत छूना, क्योंकि मेरा भी अभी हल्का सा हाथ जला है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ। और अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जो कि हमेशा से आपका काम रहा है। और अगर CBR के ऊपर कोई और वीडियो चाहते हो, एग्जॉस्ट रिएक्शन, पब्लिक रिएक्शन और बहुत सारी वीडियोज़ हैं, तो अगर कोई भी वीडियो चाहते हो तो कमेंट डाउन में लो फटाफट से। और अभी मैं निकल रहा हूँ घर की तरफ, और बताना यार एग्जॉस्ट कैसा लगा आपको। आई होप वो काफ़ी लाउड है, मुझे पर्सनली लगता है कि काफ़ी लाउड है ये एग्जॉस्ट। तो आप भी बताना, बाकी के कमेंट बॉक्स में चेक करते रहते हो, कमेंट बहुत कम आते हैं, तो कमेंट बॉक्स भर दो यार इस बार, क्योंकि एग्जॉस्ट पे भी खर्चा होता है, बाइक पे भी खर्चा होता है, और हम भी खर्चा करते हैं पेट्रोल के ऊपर। तो फटाफट से जाओ कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, लाइक करो एंड शेयर करो। एंड जो नए हैं वो उनके लिए सब्सक्राइब करना कंपलसरी है, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया उनके लिए कमेंट और लाइक बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, और जिन्होंने ये सब कर दिया उनके लिए शेयर करना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। तो तुम्हारा भाई दिल से बस यही चाहता है, फटाफट से जाओ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब डन कर दो। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड बी सेफ और राइड सेफ।